हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल जे एम बी रुद्राक्ष साइंस क्लासेस। टुडे आई विल डिस्कस विद यू नेक्स्ट पार्ट ऑफ द फंक्शनल ग्रुप, दैट इज द फंक्शनल ग्रुप एल्डिहाइड्स। सो एल्डिहाइड्स इज डिनोटेड बाय द CHO। सो CHO इज अ ग्रुप ऑफ एटम्स, इज अ फंक्शनल ग्रुप व्हेन इट अटैच्ड विद द कार्बन चेन्स एंड इट्स फॉर्म द कार्बन कंपाउंड विद एल्डिहाइड्स। सो इट्स जनरल फार्मूला इज RCHO। Here R is stands for the alkyl radical, means formula CnH2n+1, and CHO is an aldehydic group. और aldehydes जो है वो carbon compounds की suffix, as a suffix use होते हैं word with word al. For example, I have written example here, that is the HCHO. H is the alkyl radical, but in case of one carbon atom. In case of one carbon atom only, the R is stand for the H. R is stand for the H, not stand for the alkyl radical. Why? Because in these functional group like the aldehydes, ketone, carboxylic acid, already C is present in their symbol in the aldehyde group. Aldehyde group is containing the C, so already C is present. That's why here R is stands for the H, or its formula is HCHO, and this is the formula of first root word is meth for one carbon, so methane plus al suffix, as is suffix al, so methanol. And next example is with the alkyl radical. R is stand for the alkyl radical, and CHO is al, is the aldehydic group, and it's forming the two carbon, and two carbon is root word is eth and ethanol. कार्बन जो है वो एल्केन फॉर्मेशन होती है, और एल्केन फॉर्मेशन के साथ हमारे पास सफिक्स लगता है अल, सो इट्स नेम इज इथेनल. Similarly, a homologous series for the aldehydes. So we know that only the for one carbon R chain is stand for the H only. Otherwise, R is stand for the alkyl radical methyl, ethyl, propyl, and so on. इसमें जो हमारे पास मेन कन्फ्यूज़न होता है वो होता है कि हमें ऑलरेडी एक सी प्रेजेंट है इस फंक्शनल ग्रुप में, और हमें जो है वो सी के नंबर्स को इंक्रीज़ नहीं करना है, तो इसलिए हम वन कंपाउंड में आर को स्टैंड करते हैं एच के लिए. और ऐसे ही नेक्स्ट के लिए हमारे पास जब अल्काइल ग्रुप रेडिकल होता है तो वो वन स्टेप पीछे चलता है. जैसे इथेनल के लिए हम फॉर्मेशन कर देते हैं CH3CH2, फिर हम अटैच करेंगे CHO, तो वो हमारे पास किस चीज़ की फॉर्मेशन होएगी, वो इथेनल नहीं होएगा, वो नेक्स्ट स्टेप फॉर्म हो जाएगा प्रोपेनल. तो इसलिए बिकॉज हमारे पास ऑलरेडी एक सी जो है वो इस ग्रुप में होती है, उसे हमें काउंट करना होता है. सो दैट्स वाई इट्स फर्स्ट मेम्बर इज HCHO एंड इट्स नेम इज मिथेनल, दैट इज द IUPAC नेम, और कॉमन नेम हम इसे बोल देते हैं फॉर्मेल्डिहाइड. देन सिमिलरली CH3CHO इथेनल एंड इट्स अनदर कॉमन नेम इज एस्टेल्डिहाइड. Then CH3CH2, we know that in a homologous series members are separated by with the CH2 group, propanol, butanol, pentanol, hexanol, and so on. So this is the functional group aldehydes, or aldehydes is denoted by CHO when it attached with the carbon chain. Now our next functional group, that is the second functional functional group carboxylic acid. So carboxylic acid is denoted by COOH, and its general formula is COOH attached with the R is alkyl radical or a carbon chain, and R similarly stand for the alkyl radical CnH2n+1, and it is used as a suffix, so its suffix is oic acid. And this is the open structure for the carboxylic acid carboxylic group. Same here, there already one carbon is present in the formula of the carboxylic acid is the group. So that's why for the in case of one carbon atom, there R is stands for the H only. R is not stand for the alkyl group. So its first member is HCOOH, that is the root word meth for one carbon.
फॉर वन कार्बन मिथेनोइक एसिड, मिथेनोइक एसिड, एंड दिस कार्बोक्सिलिक ग्रुप इज ऑल्सो कॉल्ड एल्केनोइक एसिड ग्रुप. नेक्स्ट मेंबर हेयर इज इथेनोइक एसिड. इथेनोइक एसिड में हमारे पास सो ऑलरेडी वन कार्बन प्रेजेंट है, फिर हम एल्काइल ग्रुप पर टेस्ट करेंगे, दैट एल्काइल ग्रुप इज मिथाइल नॉट इथाइल. अगर हम इथाइल यूज़ करते हैं तो वो हमारे पास फॉर्मेशन हो जाएगा प्रोपेनोइक एसिड, वो इथेनोइक एसिड फॉर्मेशन नहीं होगा, बिकॉज इन फंक्शनल ग्रुप में हमारे पास ऑलरेडी कार्बन प्रेजेंट है, तो उस कार्बन को हम काउंट करके चलते हैं. तो इस फंक्शनल ग्रुप में हमारे पास टू कार्बन होगी, टू कार्बन से हमारे पास रूट वर्ड क्या होता है इथ, सो इथ से को हम जो है वो फिक्स लगाएंगे ऑइक एसिड, तो हमारे पास इथेनोइक एसिड जो है वो फॉर्मेशन हो जाएगी. तो इसी तरह से हम इसकी होमोलोगस सीरीज़ की फॉर्मेशन कर सकते हैं. होमोलोगस सीरीज़ फॉर्मेशन में हमारे पास फर्स्ट मेंबर वही आर जो है वो फर्स्ट कार्बन के लिए स्टैंड करेगा एच, देन एल्काइल रेडिकल्स एंड देन सो ऑन फॉर्मिक एसिड. दिस इज द मिथेनोइक एसिड IUPAC नेम, अदर कॉमन नेम इज फॉर्मिक एसिड ऑल्सो फॉर HCOOH, एंड इथेनोइक एसिड इज द IUPAC नेम, एंड द एसिटिक एसिड इज अनदर कॉमन नेम फॉर दिस, एंड प्रोपेनोइक एसिड, ब्यूटेनोइक एसिड एंड सो ऑन विद द सेम क्लास ऑफ इन होमोलोगस सीरीज. नाउ आई विल डिस्कस विद यू द नेक्स्ट फंक्शनल ग्रुप, दैट इज द कीटोन्स. सो कीटोन इज डिनोटेड बाय द C डबल बॉन्ड O, एंड बोथ साइड वी विल यूज द कार्बन चेन इन दिस फंक्शनल ग्रुप कीटोन. सो जी कीटोन फंक्शनल ग्रुप जो है दोनों तरफ पे इसको सी चाहिए, सिट अटैच्ड इन बिटवीन द चेन. ये एंड में जो है वो ज्वाइन नहीं होता, जैसे कि हमारा कार्बोक्सिलिक ग्रुप है, हमारे पास एल्डिहाइड ग्रुप है, वो हमारी कार्बन चेन में लास्ट में जो है वो हम अटैच करते हैं. लेकिन इस कार्बन ग्रुप हमें कीटोन्स के लिए फंक्शनल ग्रुप के लिए वी नीड मिनिमम थ्री कार्बन्स, बिकॉज हम इसको कार्बन्स के बीच में जो है वो अल्काइल चेन्स के बीच में यूज़ करते हैं, बिटवीन द टू अल्काइल रेडिकल्स. और वो अल्काइल रेडिकल्स आपके पास R और R1 जो है वो सेम भी हो सकते हैं और डिफरेंट भी हो सकते हैं. सो दिस इज द फॉर्मूला C डबल बॉन्ड O, और आपके पास दोनों तरफ पे बॉन्ड रहेगा जो आपके कार्बन चेन के साथ अटैच करेंगे. अगेन इट इज यूज एज इज फिक्स वन जो है वो हमारे पास ऑन एज इज फिक्स यूज़ होता है हमारे, जब हम कंपाउंड का नेम फॉर्म करते हैं उसके रूट वर्ड के साथ हम इसे अटैच करेंगे. और इसमें जो हमारे पास फर्स्ट टू मेंबर्स है वो फॉर्म्स नहीं होंगे, मिथेनॉन एंड इथेनॉन हमारे पास फॉर्मेशन नहीं होता है, बिकॉज हमें एटलीस्ट इस ग्रुप को यूज़ करने के लिए थ्री कार्बन एटम्स की ज़रूरत होती है. तो इससे हमारे पास ये जो है वो एग्जाम्पल है हमारे पास कि हमने कीटोन ग्रुप्स को यूज़ किया और दोनों तरफ हमने मिथाइल रेडिकल्स जो है वो अल्काइल रेडिकल्स अटैच्ड कर दिए, और दोनों तरफ मैं सेम अल्काइल रेडिकल्स अटैच्ड कर रही हूँ. सो ये हमारे पास टोटल नंबर ऑफ यहाँ पे 1, 2, 3 कार्बन हो जाती है. अब थ्री कार्बन इस कार्बन कंपाउंड्स में प्रेजेंट हैं, तो इससे हमारे पास जो है वो रूट वर्ड प्रोपे हो जाएगा, प्रोपेन होता है हाइड्रोकार्बन एल्केन्स के लिए, और उसकी ई रिमूव करके हमारे पास जो है वो वन लग जाएगा एज इज फिक्स, तो हमारे पास प्रोपेनॉन जो है वो फॉर्मेशन हो जाएगी. ऐसे ही हमारी होमोलोगस सीरीज में फॉर्मेशन होएगी, फर्स्ट मेंबर इज प्रोपेनॉन से इसमें स्टार्ट होता है, ब्यूटेनॉन वन सी इंक्रीज कर देंगे, देन CH2 ग्रुप और इंक्रीज करेंगे, एक और CH2, बिकॉज अब हम समझ गए हैं कि होमोलोगस सीरीज जो होती है उसमें मेंबर्स जो होते हैं वो एक दूसरे से एक CH2 ग्रुप से सेपरेट करते हैं. तो इस तरह से जो हमारे पास प्रोपेनॉन, ब्यूटेनॉन, पेंटेनॉन, हेक्सेनॉन, अब ये जो है वो हमारे पास ज़रूरी नहीं है कि हमें जो CO को एंड पे अटैच करना है, हम बीच में अटैच कर सकते हैं इसको, तो हमारे पास दोनों तरफ जो है वो सेम कार्बन चेन हो जाएगी, R और R हमारे सेम हो जाएंगे, या फिर R और R डैश हमारे डिफरेंट भी हो सकते हैं. ये ऑलरेडी यहाँ पे डिस्कस किया है कि ये जो हमारा जनरल फार्मूला है इसमें जो R काइल रेडिकल जो है हमारे पास R डैश ये सेम भी हो सकते हैं और डिफरेंट भी हो सकते हैं. तो ये जो हमारे फंक्शनल ग्रुप हैं एल्डिहाइड्स,
कार्बोक्सिलिक एसिड्स एंड कीटोन्स। इनमें ये जो ग्रुप ऑफ एटम्स है इसमें ऑलरेडी सी इंक्लूडेड होता है, तो इसको जब आप फॉर्म करोगे इसके मेंबर तो उसको जो है वो माइंड में रखना है आपने कि सी ऑलरेडी प्रेजेंट है, तो इसलिए इसका फर्स्ट मेंबर फॉर्मेशन करते समय आप जो है वो आर को स्टैंड करोगे एच के लिए, वहाँ पे एच जो है वो आपका एटम अटैच्ड होएगा, सॉरी इन द एल्डिहाइड्स एंड कार्बोक्सिलिक एसिड के लिए वहाँ पे आपका एच स्टैंड होएगा आर के लिए। लेकिन जब आपके पास ये कीटोन फंक्शनल ग्रुप है जिसमें ऑलरेडी सी प्रेजेंट है, बट इसमें हमारा जो स्ट्रक्चर ऐसे ओपन होता है कि इसे मिनिमम हमें 3 कार्बन की ज़रूरत होती है, तो 3 कार्बन की ज़रूरत होती है, तो इसलिए हमें ये जो है वो हमारे 2 मेंबर्स इसमें फॉर्म नहीं होते, ना ही इसमें हमारा मिथ रूट वर्ड से फॉर्मेशन होता है, ना इथ रूट वर्ड से फॉर्मेशन होता है, ये हमारा कीटोन ग्रुप जो है वो प्रोपेनॉन से स्टार्ट होता है। आई होप यू लाइक माई वीडियो, प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, थैंक यू।